समुद्र से आए ऐसी रहस्यमयी आवाजें जिनका साइंटिस्ट कभी पता नहीं लगा पाए। पहले साल 1999 में नोवर, जो एक मरीन ऑर्गेनाइजेशन है, ने समुद्र के बीच आ रही एक रहस्यमयी आवाज को रिकॉर्ड किया, जिसका नाम उन्होंने जूलिया रखा, और वो आवाज थी ये। नेक्स्ट 1960 में सोवियत सबमरीन का पानी में पता लगाने के लिए नोवा ने एडवांस हाइड्रोफोन लगाए, जिसने सबमरीन के अलावा ऐसी आवाज को भी रिकॉर्ड किया, जिसने साइंटिस्ट के होश उड़ा दिए और लोगों का मानना था कि यह किसी मिस्टीरियस क्रिएचर से आ रही है, जो है ये। नेक्स्ट 2014 में साइंटिस्ट्स ने सबसे गहरे समुद्र मरीन ट्रेंच में एक रहस्यमयी आवाज रिकॉर्ड की। साइंटिस्ट्स का कहना है कि ये किसी डीप सी क्रिएचर की आवाज है जिसे किसी ने नहीं देखा, और वो आवाज है ये।